हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों हमेशा की तरह हम आपके लिए आज फिर एक नया बॉक्स लाए हैं जो कि आया है हमारा फ्लिपकार्ट से। दोस्तों इस बॉक्स का प्राइस 360 रुपीज़ है ओनली। और इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग करने से पहले दोस्तों आप सभी से अनुरोध होगा मेरा कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों इसकी हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर रहे हैं। हेयर ड्रायर मशीन है और दोस्तों 360 रुपीज़ की ओनली है ये। दोस्तों काफ़ी अच्छा है और इसके अंदर हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों चोपा कंपनी की है। इसकी अनबॉक्सिंग हो गई है पूरी और दोस्तों हम इसकी एक बार चला के भी देखते हैं इसमें कैसे है। ये तो इसकी एक नॉर्मल स्पीड है और स्पीड ऑन करने के पास को आगे बढ़ाने पर जल्दी से देने लग गया है। काफ़ी अच्छे एनिमेटर से चला रहे। तो दोस्तों चला के भी हमने देख लिया, काफ़ी अच्छी है। दोस्तों हमेशा फ्लिपकार्ट से मैंने कितने पैकेज मंगाया है, कभी भी डिफेक्टिव पीस नहीं आते, सभी ठीक ही आते हैं। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं इस मशीन का लिंक डाल दूंगा, आपको अगर ये लेना होगा तो आप वहाँ से इसको क्लिक करके वहाँ से खरीद सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को हम ज़्यादा ना बढ़ाते हुए धन्यवाद।